Hello and welcome back once again to Steven Sir Makes It Easy, where me, Steven Sir, tries to make your life a little bit more simpler with concepts concerning accountancy and finance. Before I get started with the task for the day, very quickly a few reminders. You can connect with us on our Facebook page, our Instagram ID, as well as the Twitter handle. And the most important one is the Telegram channel given above. If you have not installed Telegram on your mobile phone and you are a subscriber of the channel, it's my request, please get connected to the Telegram channel above, join it, so that this particular Telegram channel is used for official communication to inform you, to update you about the lectures that will be premiered the next day, as well as the most important thing, the PDF of the question and answer, whatever is coached and tutored on this particular platform will be shared at the end of that particular chapter, so that you can download it and use it for your future reference basis. Also, if you do intend to purchase the textbook from which the necessary questions are explained during the various lectures, the purchase link is provided in the description of every lecture. And most importantly, if you have missed out the past tense, that is the last lecture, there is an I button given above. Please click it, watch that particular lecture, and then you can come here. Very importantly, at the end, is if you have not subscribed to our YouTube channel, please do make that a task for the day and subscribe to our channel. And together with that, also press the bell icon so that Mr. YouTube notifies you about lectures which are uploaded on this particular platform. That's as far as the reminders are concerned. Let me get started with today's lecture. Welcome back to Steven Sir Makes It Easy. Aap sabhi ka swagat hai. Aur bill of exchange ka chapter hum kuch samay se kar rahe hai. Aaj bhi usi ko karenge. Pichli baar bada cute sa question humne kiya tha. Well, aaj cute hai aur nahi bhi, क्योंकि हमको ड्रॉअर और ड्रॉई दोनों बनना है, जो तो काफ़ी समय से चलता आया है. मेरे पीछे अगर आप नज़र करो, नेहा आज का क्वेश्चन है. सोल्ड गुड्स टू रोहन. चलो इतना तो पता चल गया, नेहा सेलर है, ड्रॉअर रोहन ड्रॉई. और अगर आप लास्ट लाइन पढ़ो, आपको कहानी पता चल जाती है. शो जर्नल एंट्रीज इन द बुक्स ऑफ नेहा एंड रोहन. लेजर नहीं करना, बट जर्नल ज़रूर करने हैं, कभी नेहा बनकर, कभी रोहन बनकर. पहले नेहा बन जाते हैं, उसके बाद में रोहन भी बन जाएंगे, तो पहले ड्रॉवर बनते हैं. ओके, ड्रॉवर करने के लिए, ड्रॉवर बनने के लिए, एक तरफ पे इन द बुक्स ऑफ नेहा, और लेटर ऑन मे बी एक पाँच मिनट बाद इन द बुक्स ऑफ रोहन. एक साथ में नहीं. काफ़ी प्रोफेसर्स कहते हैं वो एंट्री लिख लो, उसका उल्टा करके यहाँ पर लिख लो. मैंने बोलूँगा गलत है, पर मैं बोलता हूँ गलती होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं. तो भैया पहले आप पूरा, ओके, जब एक इंसान, एक एक्टर डबल रोल कर रहा है, तो ऐसा नहीं होता वो पहले यहाँ से एक टेक देता है, फिर घूम के अपना दूसरे का टेक देता है. नहीं, वो पहले अपना पूरा कहानी ख़त्म कर लेता है, एक एक एक्टर बनकर, एक कैरेक्टर बनकर, फिर दूसरा वाला, उसके बाद में पोस्ट प्रोडक्शन में वो चीज़ें ऐड की जाती है. तो पहले आप एक ड्रॉवर बन के पूरी कहानी को सॉल्व कर लो, उसके बाद में हम रोहन बन जाएंगे. ओके, तो फर्स्ट लाइन, नेहा सोल्ड गुड्स टू रोहन 42,000 ऑन 6th September 2019. तो जी बिल, हम गुड्स बेच लेते हैं. रोहन अकाउंट टू सेल्स अकाउंट, ये हमारा फर्स्ट एंट्री है इन द बुक्स ऑफ नेहा 42,000 के लिए, बीइंग गुड्स सोल्ड. नॉर्मली इसके बाद में बिल का चक्कर होता है. अगर आप ऊपर पढ़ो, नेहा ड्रू अ बिल ऑफ एक्सचेंज एट 3 months, इंपॉर्टेंट है 3 months, फॉर द अमाउंट विच वॉज एक्सेप्टेड बाय रोहन. तो हमने एक बिल बनाया और बड़े बड़े प्यार से रोहन ने साइन करके वापस दे दिया. अच्छा है जी, मतलब कोई झगड़ा झगड़ी नहीं हुआ. बिल रिसीवेबल अकाउंट डेबिट, तारीख तारीख वही होगी, क्योंकि कम से कम तो तारीख उतना तो होना चाहिए. 42,000 बीइंग बिल एक्सेप्टेड. हाँ, इसके बाद क्वेश्चन आप डेफिनेटली आगे पढ़ो, क्योंकि कहा है
नेहा सेकेंड लाइन डिस्काउंटेड द बिल विथ हर बैंकर्स एट 41,000। तो हमने बिल लिया, नेहा ने बैंक को बेच दिया। अब जब भी बैंक को बेचेंगे तो बैंक हमारा कोई रिश्तेदार तो नहीं है, तो वो बीच में डिस्काउंट ज़रूर काटता है। और यहाँ पे तो बड़ा सिंपल है, 42,000 का 41,000 बन गया, तो 1,000 उन्होंने काटा होगा, तो वो 1,000 तारीख वही है। आप पूछोगे सर डेट तो दिया नहीं, हमारा ये सोचना है कि भाई कुछ नहीं कहा तो आगे पीछे नहीं, तो तारीख उतनी तो होगी। बैंक अकाउंट में 41 और डिस्काउंट के अंदर कोई कैलकुलेशन नहीं किया, 1,000 टू बिल रिसीवेबल, मतलब अब ये जो बिल है ये बैंक के पास चला गया। ओके, बीइंग बिल डिस्काउंटेड, ये 3 महीने का बिल है, उतना आप प्लीज याद रखिए। ओके, ये 3 महीने का बिल है। फिर क्या हुआ ऑन द ड्यू डेट? सवाल, क्या सवाल यार? वो ड्यू डेट मतलब कौन सा डेट? देखो 6 सितंबर को ये बिल बना। डोंट से सर बैंक को बेचा, नहीं नहीं वो नहीं, बिल कब बना? ओके, सेकेंड एंट्री 6 सितंबर, ये 3 महीने का था और 3 दिन ग्रेस डेज जोड़ने पड़ते हैं, तो 9 दिसंबर आ जाता है जी, 9 दिसंबर 2019। तो ये डेट है आपका 9 दिसंबर। इस दिन पर क्या तमाशा हुआ? ऊपर आप पढ़ो तीसरा लाइन, द बिल रोहन डिसऑनर्ड द बिल। मतलब रोहन पैसे नहीं दे रहा। नॉर्मली हम लोग 4 स्टेप करते हैं रिन्यूअल के। क्या कहा? बैंक पेड 300 एज नोटिंग चार्जेस, बैंक ने 300 रुपया दिया है, तो इसको हमको स्टेप 1 में ऐड करना है। आई रिपीट, उसके आगे कुछ नहीं है, खत्म। इंटरेस्ट क्या है, पार्ट पेमेंट क्या है, नया बिल बनेगा कि नहीं बनेगा, कुछ नहीं कहा। अच्छा तो एक काम करो जी, कम से कम आप क्या कर सकते हो, आप स्टेप 1 कर सकते हो, क्योंकि 2, 3, 4 आप नहीं कर सकते। तो आप स्टेप 1 डेफिनेटली कर सकते हो, तो उतना ही काम कर लो। वो क्या है, ये बिल रिटर्न करो। और मैंने क्लियरली लिखा है, आई होप दिख गया आपको, 42,000 प्लस नोटिंग चार्जेस, क्योंकि ड्रॉवर के बुक्स में नोटिंग चार्जेस को जोड़ा जाता है, ऐड किया जाता है। रोहन अकाउंट टू बैंक, आई रिपीट, कर क्या रहे हैं, स्टेप 1 ऑफ रिन्यूअल। बाकी का क्या? बाकी का मुझे पता नहीं, मैं थोड़ी कोई ख्याली पुलाव बना सकता हूँ, क्योंकि ये फैक्ट की कहानी है। इतना तो हो सकता है कि बिल का पेमेंट नहीं हुआ, हमने बिल रिटर्न किया, रोहन अकाउंट डेबिट टू बैंक ऑन 9th डिसंबर, विच ऑलरेडी वॉज डिस्कस्ड प्रीवियसली कि कैसे आया 42,300। नोटिंग चार्जेस अलग से नहीं लिखते हैं, वी डू नॉट राइट नोटिंग चार्जेस सेपरेटली, ड्रॉवर के बुक्स में उसको ऐड कर देते हैं स्टेप 1 के अंदर। अब बीइंग बिल कैंसल्ड इंक्लूडिंग नोटिंग चार्जेस, मैंने लिखा भी नहीं है फॉर रिन्यूअल। क्यों नहीं लिखा? क्योंकि मुझको पता ही नहीं रिन्यू होने वाला है कि नहीं। ये था लास्ट जर्नल एंट्री ड्रॉवर का, फिर हमने ग्रैंड टोटल करके लिख लिया 168,300। दिस मच वॉज नेहा के बुक्स में। अब ये कहानी पासा पलटेगा और अब हम रोहन बनकर इसे सॉल्व करेंगे। डेट पता है, अमाउंट पता है, सारा तामझाम और पूरी कहानी हमको पता है, बस हम डायग्राम चेंज कर लेंगे। नेहा सोल्ड गुड्स टू रोहन, हम रोहन है, हमने खरीदा, हमने अगर खरीदा तो एंट्री क्या आएगी? परचेस अकाउंट टू नेहा, परचेस अकाउंट टू नेहा, डेट पता है, अमाउंट पता है हमको जी, 42,000। कितना? बीइंग गुड्स परचेस्ड। ओके, इसके बाद क्या हुआ अगर आप पढ़ो, नेहा ड्र्यू अ बिल ऑफ एक्सचेंज, नेहा ने हम पर एक बिल बनाया 3 महीने का, हमने साइन करके उनको दे दिया। ओके, दिस इज हाउ इट लुक्स, नेहा ने बिल बनाया, हमने साइन करके दे दिया। नेहा अकाउंट टू बिल पेएबल, तारीख पता है, अमाउंट भी पता है हमको 42,000। बींग बिल एक्सेप्टेड, बढ़िया है। फिर क्या हुआ? वेल, क्वेश्चन का कहना है जो गलत नहीं है कि नेहा ने अपने बैंक को या बैंकर्स के साथ ये बिल बेचा। देखो जब नेहा वो करती है तो हम कुछ बोल नहीं पाते, बट हमको कुछ करना भी नहीं है, क्योंकि वो नेहा और बैंक के बीच का कुछ मामला है। हम कहीं को अपना टांग बीच में डाले, हमारे बिजनेस को वो टच नहीं करता,
हम कुछ नहीं कहेंगे। फिर ऑन द ड्यू डेट बुरी खबर ये थी कि रोहन ने डिसऑनर कर दिया और बैंक ने 300 रुपये का कंप्लेन का चार्जेस भरा, नोटिंग चार्जेस। अभी वो मेरे ही गले में आ जाएगा। हाँ, तो चार स्टेप में से स्टेप वन तो हम कर ही सकते हैं, या स्टेप वन हुआ उसके बाद का तो कुछ नहीं कर सकते। कैंसिल द बिल, बैंक ने नेहा को दिया, हमारा कोई लेना देना नहीं है, बट नेहा ने ये बिल हमको दिया। बट जब बिल हमारे पास आता है तो हमारे सिर पर नोटिंग चार्जेस भी मढ़ा जाता है, का मतलब है हमको हमको ब्लेम, हमारे पे ब्लेम, जो बराबर है, गलत तो नहीं है, क्योंकि हमारे वजह से बैंक को वो 300 रुपये कंप्लेन का चार्जेस देना पड़ा। तो नोटिंग चार्जेस हम ज़रूर लिखेंगे, ड्रॉवर नहीं लिखता, ड्रॉवर उसको ऐड कर देता है, बट हमको वो वर्डिंग्स लिखने हैं, नोटिंग चार्जेस डेबिट। तो बिल पेएबल डेबिट आएगा, नोटिंग चार्जेस डेबिट आएगा और नेहा क्रेडिट। ये हमारे बुक्स में 9th दिसंबर को लास्ट वाली एंट्री होगी, कि ड्रॉई ये बिल्कुल मना नहीं कर सकता कि नहीं मैंने लिखता नोटिंग चार्जेस, ऐसा नहीं है। अपनी गलती है तो हमको गलती एक्सेप्ट करना पड़ेगा। ओके, तो हमने लिख लिया नोटिंग चार्जेस डेबिट 300, एंड एट दी एंड ग्रैंड टोटल जो था, जो ज़रूरी नहीं है सर, लास्ट वाले प्रॉब्लम में तो उसका भी टोटल और इसका भी टोटल सेम था, इसके लिए मैं बोल रहा हूँ, वो ज़रूरी नहीं है, अलग होता है। आप ईमानदारी से जो टोटल है वो कर लीजिए, जैसे ही आप वो टोटल करो आपको 126,300 इस वाले प्रॉब्लम में आता है। कोई लेजर नहीं, लेजर होता तो कर लेते हम, बट थैंकफुली वो काम हमको करना नहीं है। तो जी, इतना हमारा आज का सोल्यूशन है, शॉर्ट एंड क्यूट सा हमारा आज का लेक्चर था। ओके, क्योंकि एक ही प्रॉब्लम किया जाता है तो कभी कभी वो शॉर्ट निकलता है, कभी कभी लंबी कहानी होती है, जो भी होता है हम तो दोनों मैनेज कर ही लेते हैं। और अगर आज का अंडरस्टैंडिंग आपको हुआ है तो कृपया करके लेक्चर को लाइक ज़रूर कर लीजिए। अगर आप डिसलाइक करते हो तो रीज़न क्या है कमेंट बॉक्स में हमको ज़रूर बता तो दीजिए कि आप खफा क्यों हो। अगर आपके पास में कोई सुझाव है, कोई रिकमेंडेशन है, कोई रिक्वेस्ट है, कोई तकरार है, कमेंट बॉक्स का यूज़ आप उसके लिए भी कर सकते हो। अगर आप पुराने हमारे बच्चे हो तो कृपया करके लेक्चर के लिंक को दूसरों के साथ में साझा ज़रूर करें। और अगर आप यहाँ पर नए हो तो प्लीज़ बेल आइकन को दबाइए और सब्सक्राइब किए बगैर जाना मत कहाँ पर। अगली बार जब तक हम ना मिले, अपना ख्याल रखें, बड़ों का, छोटों का, परिवार वालों का, सभी का ख्याल रखें। गुड डे टू ऑल ऑफ यू, गॉड ब्लेस, बाय फॉर नाउ।